सोनू ने तय किया कि अब वो जल्दी उठकर पढ़ाई करेगा। रात को अलार्म लगाया, किताबें सजाईं और खुद से वादा किया, कल से टॉपर बनूंगा। सुबह अलार्म बजा तो उसने कहा, बस 5 मिनट और। 5 मिनट में सूरज भी निकल आया और सोनू के सपनों की यूनिवर्सिटी भी निकल गई। जब माँ ने उठाया तो बोला, मैं तो रात की शिफ्ट में पढ़ाई करूंगा। रात आई तो मोबाइल ने कहा, बस एक रील देख लो। अब सोनू रोज टॉपर तो नहीं बनता, पर हर मीम का जवाब जरूर जानता है। ये सी कॉमेडी वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लो।